कमर दर्द हो या पीठ दर्द, गर्दन दर्द हो या घुटनों में दर्द, सर दर्द हो या कंधों का दर्द, हाथों और पैरों में झुनझुनी हो या जांघों में नसों का दुखना, स्लिप डिस्क हो या स्पॉडिलोसिस, इन जैसी हर एक समस्याओं का इलाज करे स्पाइन फिक्स कायरोप्रैक्टिक थेरेपी और सुजोक एक्यूप्रेशर एंड कपिंग थेरेपी सेंटर में। श्रीमान जशवंत वानखेड़े जी ने थाईलैंड यूनिवर्सिटी से मास्टर डिप्लोमा इन कायरोप्रैक्टिक यह पदवी संपादित की है। उन्होंने बिना दवाइयों के, बिना किसी भी सर्जरी के और बिना कोई साइड इफेक्ट्स के हजारों लोगों को इन बीमारियों से मुक्त किया है। अगर आप भी इन समस्याओं से छुटकारा पाना चाहते हो तो अभी संपर्क करें। कायरोप्रैक्टिक थेरेपी और एक्यूप्रेशर एंड कपिंग थेरेपी सेंटर में श्रीमान जशवंत वानखेड़े जी से। मोबाइल क्रमांक है 9561756590। हमारा पता है स्पाइन फिक्स, शॉप नंबर 4, नारेलीबाग चालपेट, हनुमान मंदिर के पास, आकाशी विरार वेस्ट, तालुका वसई, जिला पालघर। जरूरी सूचना, आने से पहले उस दिन किसी भी प्रकार की दवाई खाकर ना आए। एमआरआई किए हुए पेशेंट एक बार अवश्य भेंट दे। भारतीय सेना के जवानों का और उनके परिजनों का मुफ्त में उपचार किया जाएगा। यह वीडियो ज्यादा से ज्यादा लोगों को भेजें ताकि कोई जरूरतमंद इसका फायदा ले सके।